अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बर्ड सोसाइटी। और आज ਤੁਹਾਡਾ नाम की है? खालिद हुसैन भाईजान है। ये मेरे घर के बिल्कुल पास इन्होंने दरअसल अभी हैं तुसी उन्हें खोखा में वेख्या सी ते मैं आ गया इत्थे। चले इन्हें कबूतर इनके पास माशाल्लाह से बड़े ज़बरदस्त वो वैरायटी है जो मैंने अभी तक देखी नहीं है, बहुत कम देखने को मिलती है। अभी इनके कबूतरों का ज़रा शौक़ कर लेते हैं, आपको दिखाते हैं कि इनके पास कौन कौन से कबूतर हैं। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। आजा बुक आओ सर दिखाओ कबूतर ਵੇਖੋ ਫੜੋ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕਬੂਤਰ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਫੜ ਕੇ ਜ਼ਰਾ ਸ਼ੌਕ ਕਰਾ ਦਿਓ ਸਾਨੂੰ। ਨਸਲਾਂ ਵੀ ਦੱਸਦੇ ਜਾਓ ਤੇ ਵਿਖਾਓ ਸਰ। ਸਹੀ ਇਹਦੀ ਫੜ ਕੇ ਨਾ ਜ਼ਰਾ ਅੱਖ ਚੈੱਕ ਕਰਾ ਦਿਓ भाई जन। ਇਹ ਤੁਸੀਂ इस कबूतर की ज़रा आप आँख चेक करें। ये केड़ी नस्ल है सर? शराजी अंबीरा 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 नस्ल है इसकी। चेक करो सर अख, दोगली अख का कबूतर है। ये 2000 रुपये का लिया इन्होंने। छप है, चेक करो शराजी। और सर कोई बाल काट देना एक बार। हाँ काट दो। अरे सुरमई केड़ा हैगा ओ जेड़ा वो वाला सिल्वर। हाँ सिल्वर है जेड़ा सिल्वर कलर च है। एक वो है जेड़ी गर्दन चिट्टी है जी। हाँ वो सिल्वर है। एक और है और केड़ी नस्ल है? दो किस्म ऐसा हो रहा है। वो जेड़ी गर्दन ते जेड़ा हैगा चिट्टा करीब चला जाइए, करीब करीब चले जाइए। यह केड़ी नस्ल है सर? यह चिट्टी गर्दन वाली रोशना। ए देखो सर ए नस्ल भाई तुसी देखो। हाँ जी इसी वजह तो मैं पूछा थी कि चला जाऊँ अगे कि नहीं। ये भाईजान देखो रोशना नस्ल तुसी पक्की गल है इत्थे वेखी नहीं होनी कदी, आम चीज़ ही मिलती है। देखो एक के बाद ये भी है सुरमई। ए केड़ी नस्ल है सर? ए मैना है? मैना ए चिट्टा जेड़ा काला होया पिया पर मैना बनया है ना। हाँ मेरे कोल भी, हाँ मैना मेरे कोल भी है वैसे। बिल्कुल यही गल है। ये देखें मुझे भाईजान इन्होंने ऐसे कबूतर रखे हुए हैं नायाब किस्म के जो आम तो मिलते ही नहीं। और मैंने आपको 2 कबूतर दिखाए हैं जो मेरे ख्याल से मैं मंडी रोज़ाना आपको विज़िट कराता हूँ, हर इतवार आपको विज़िट कराता हूँ, लेकिन मंडी में ये कबूतर देखने को ही नहीं मिलता। मैंने तो बनाया है। हाँ जी ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਉੜ ਕੇ ਹੁਣ ਗਿਆ ਹੈ उड़ ਸਾਰੇ गया। ਕੜਿਆਂ ਵਾਲਾ। ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਸਰ? ਇਹ ਪੀਲਾ ਬੰਦ ਹੈ। पीला मैंने तो बन बनाया है। पट्ठा सी छोटा जिहा। काला सी। हाँ काला सी नहीं। बिल्कुल काला होता है। पट्ठा सी एक खिंचो ते पट के ना देख ला चीना बनाता है चिट्टा। ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਬਣਾਇਆ ਸੀ ਉਹ ਦਿੰਦੇ ਵੀ ਸੀ ਖੋਖੇ ਲੜ ਰਿਹਾ ਸੀ। मैं तो कोई बड़ी मुसीबत में ले गया। ये देखें ये इसने इन्होंने मैना को ही वाइट किया सर। सर ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ रोशन है चोटी वाला? हाँ जी रोशन चोटी वाला रोशन हो रहा है।
We can make a wildfire getaway.